इंसान ही खुद कर ही निकलता है, जानवर तो मरते दम तक एहसान चुकाते हैं। यह लाइन तो आपने खूब सुनी होगी। आपको बताते चले, स्विट्जरलैंड से एक ऐसा ही वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि स्विट्जरलैंड की एक महिला ने शेरों के एक जोड़े को पाला, लेकिन प्रशासन ने उन्हें चिड़ियाघर के लिए जब्त कर लिया। लेकिन 7 साल बाद जब वह महिला चिड़ियाघर घूमने आई तो उसके बाद का नज़ारा आप खुद ही वीडियो में देख सकते हैं। Letting go.